माता जी प्रश्न कर रही है, कई मुरलियों में बताया है बनी बनाई बन रही, अब कछु बननी नाए। क्या जो बनी बनाई है वो ही बन रही है और कुछ नया बनने वाला नहीं है, तो फिर हम पुरुषार्थ क्यों करें? लेकिन माता जी को ये पता नहीं है कि जो बनी बनाई है वो क्या बनी है। पास्ट में, पास्ट के जन्मों में जो कुछ भी बनी है, अच्छी या बुरी, उसका पता है? हाँ ना करो, पता है नहीं पता है? जब पता ही नहीं है तो इमर्ज करने के लिए पुरुषार्थ तो करना पड़ेगा। उसका तरीका बताया। क्या तरीका बताया? अच्छा अच्छा सोचो, अच्छा अच्छा बोलो, अच्छा अच्छा कर्म करो। तो जो याद नहीं है पूर्व जन्म का, क्या बनी बनाई है, वो भी याद आने लगेगा। करने से होगा, अपने आप नहीं होगा। जैसे बीज में अपने आप अंकुर नहीं आता है, बीज धरणी में डाला जाता है, जब तक उसमें पानी नहीं पड़ेगा तब तक अंकुर बाहर नहीं आवेगा। तो जन्म जन्मांतर का क्या अच्छा बुरा बना है ये जानने के लिए ये ज्ञान का बीज डालना जरूरी है। ज्ञान को जल कहा जाता है, इसलिए कभी ऐसा नहीं सोचना है कि जब बाबा ने बोल ही दिया बनी बनाई बन रही है तो हम पुरुषार्थ क्यों करें। बनी बनाई तो बन रही है लेकिन हमको पता नहीं है, वो पता करने के लिए भी हमको पुरुषार्थ करना पड़े। और उसके लिए बताया, अच्छा करेंगे तो अच्छा निकलेगा। बोया पेड़ बबूल का, आम कहां से खाए? खराब संकल्पों का बीज डालेंगे, परिचिंतन करेंगे, दुखदायी शब्द बोलेंगे, दुखदायी कर्म करेंगे, तो अच्छा कहां से निकलेगा? अभी भगवान हमारी मुट्ठी में हमारा भाग्य सौंप रहे हैं। चाहे तो हम जन्म जन्मांतर का अच्छे से अच्छा भाग्य बना लें, और चाहे तो भाग्य वो बिगाड़ दें। हमारी मुट्ठी में हमारी तकदीर है। वो तो उन्होंने फिल्मों में गीत गा दिए, गाने वालों ने, बनाने वालों ने बनाए दिए, लेकिन जानते नहीं है इसका अर्थ क्या है। मुट्ठी में है तकदीर तुम्हारी। नन्हे मुन्ने बच्चे तेरी मुट्ठी में क्या है? नन्हे मुन्ने ही बने रहेंगे या बड़े भी होंगे? बड़े होंगे तो समझदार होंगे, समझदार होंगे तो समझ से काम करेंगे। तो समझ माने ज्ञान। अभी बाप ज्ञान दे रहे हैं, अब अज्ञानियों की भाषा नहीं बोलनी है, ज्ञानियों की भाषा बोलनी है। कर्म बड़ा या भाग्य बड़ा? ड्रामा को आगे नहीं रखना है, जो ड्रामे में होगा सो देखा जाएगा। यह है बचपने का पुरुषार्थ, बचपने का ज्ञान। शरीर बुद्धि का ज्ञान है पुरुषार्थ को आगे रखना और ड्रामा को पीछे करना। जो बीत चुका वो ड्रामा,